আজ এইদিনমে নেতাজী সুভাষ চন্দ্ৰ বসু অহীদ মংগল পাণ্ডেকা প্ৰতিমাকা অনাবৰণ হোৱে এটা দিনতে শিলচৰত নেতাজী সুভাষ চন্দ্ৰ বসু আৰু শ্বহীদ মংগল পাণ্ডেৰ প্ৰতিমূৰ্তি মুকলি কৰাৰ সৌভাগ্য মোৰ হ'ল মই সকলোকে ধন্যবাদ জনাইছোঁ বঙালী ভাষা বাংলাদেশের ভাষা হবেন রবীন্দ্রনাথ ঠাকুর কত আসলাদেশ পশ্চিমবঙ্গত আছে বঙালী ভাষা ভাৰতৰ আটাইতকৈ গুৰুত্বপূৰ্ণ ভাষা নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে বঙালী ভাষাক ক্লাছিকেল লেংগুৱেজৰ স্বীকৃতি দিছে গতিকে বঙালী ভাষাৰ এগেইনষ্টত বিজেপিয়ে কেনেকৈ ক'ব বিজেপিয়েইটো বেংগলী ক্লাছিকেল লেংগুৱেজৰ মৰ্যাদা দিছে কি কৈছে মই দেখা নাই কিন্তু নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে কি কৈছে এইটো ইম্পৰ্টেণ্ট নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই বেংগলীক

है वो देखिए ये सबका लुकआउट है अगर कोई मुन्ना भाई डॉक्टर आते हैं ये समाज के लिए क्षतिकारक है पब्लिक हो गवर्नमेंट हो जिसको भी कुछ भी खबर मिलता है सरकार का साथ शेयर करना चाहिए और सरकार को तुरंत व्यवस्था लेना चाहिए বিটিসি ইলেকশনৰ পিছতে শিলচৰ municipality election। এ অক্টোবৰ নহলে মিডিল নৱেম্বৰত ইলেকশন হৈ যাব। বিটিএ ইলেকচনৰ কিবা ৰিজাল্ট হ'ব আৰু সব সব পাৰ্টিয়ে একে পাৰ্টি কংগ্ৰেছ জيرو থাকিব। বাকি জুনে জি পাব এটোৱে ভাল আছে। পৰাকতো উচ্চক্ত হ'ব। উচ্চতটো ৰেডি কৰি আছো। ভালকৰি হ'ব। যদি ফৰেষ্টত মিয়া বহেতো উচ্ছেদ হব নবহিলে উচ্ছেদ নহয় নহলে ভাল হব কি নাই লাগে নে নালাগে হবাহে আফুৱাতে वो लोग उन्नीस गाँव का नाम दिए हम लोग बोला एक बार सर्वे करके देख लो इतना ही बात है दिमा हसा भी आसामी आसाम है भारत बांग्लादेश जैसा यहाँ में सरसा नहीं होना चाहिए और बराक वैली का लोग जो चाहेगा वही होगा जो नहीं चाहेगा वो नहीं होगा लेकिन आप लोग इसको भारत बांग्लादेश जैसा मुद्दा मत बनाइए हमारे जब रास्ता होगा हम उसी से ही जाना पड़ेगा तो बराक वैली दिमा हसाओ हमेशा सा एक साथ रहते हैं प्यार मोहब्बत का साथ इसको आप लोग भारत बांग्लादेश जैसा मत बनाइए देखिए मैं एक-एक करके सब कर रहा हूं। आपको मैंने आधार कार्ड लौटा दिया फिर नया नया केसेस बन किया बाकी सब काम मैं स्टेप बाय स्टेप कर रहा हूं जो पहले कभी नहीं हुआ था सब कुछ मैंने कर रहा हूं लेकिन एक सब काम प्रोसेस जाना नहीं तो कोर्ट रुकवा देगा संख्या देना ठीक नहीं है लेकिन मेरा ट्विटर आप लोग देखते रहिए हमेशा ट्वीट तो... करते ही रहता हूँ लेकिन संख्या एक साथ देना ठीक नहीं है जब समय होगा संख्या भी दूंगा ত্ৰিপুৰা ৰাস্তা ডেউকিৰ ডাউকি ৰাস্তা মানকাচাৰ ৰাস্তা আৰু কৰিমগঞ্জ শ্ৰীভূমি ৰাস্তা এই ৰাস্তা দি বাংলাদেশী সোমায় এতিয়া আমি সোমোৱাৰ লগে লগে ধৰি লওঁ আৰু যিমান শ্ৰীভূমিৰ পৰা গৈ আছে মানকাচাৰ পৰাও গৈ আছে গতিকে আৰু ডাউকিৰ পৰা যদি গুৱাহাটী আহি পাই গুৱাহাটীতো আমি ধৰি আছো গতিকে এতিয়া নতুন বাংলাদেশী যাতে সোমাব নোৱাৰে

तो आपको है कि है। बीजे पी पी। अरे बीजेपी का समय में ही आज ही कितना हिंदू बंगाली लोग बाहर निकाले हर पूजा में कितना हिंदू बंगाली लोग बाहर निकालते हैं ये दस साल में हिंदू बंगाली लोग जितना आराम से रहा है कब कब हुए थे असम में असम में तुम्हें तो असामिया बंगाली ये सब इशू ही बंद कर दिया सुष्मिता उठाता है इसलिए ये होता है नहीं तो नहीं तो कोई बंगाली हिंदू असामिया ये सब आजकल नाम ही नहीं लेते हैं सब हिंदू हिंदू है ये ये लो, ये किस लिए ले हिंदू समाज को तोड़ना है असामिया हिंदू बंगाली हिंदू गुजराती हिंदू पंजाबी हिंदू लेकिन हम हिंदू एक अरे सुष्मिता আজি যদি মই সিনসরেটো ইলেকশন উঠো আটাইতকৈ বেছি ভোট দিকি জমালুক বাইতকৈ বেছি ভোট দিকি এটো সুস্মিতাক আপোনাৰ মই কি চেলেনজ দিম যোনে নিজৰ ঘৰ এৰি গুছি গৈছে তা কি চেলেনজ দিব সুস্মিতাটো আজি কোনো পলিটিকাল লিডারে নিজৰ জাগা নেৰে সুস্মিতাটো অসম এৰিয়া গুছি গৈছে গতিকা ইয়াত তো গেছ হিচাপে আহে নহয়

महासारक भी दिन रात काम हो रहा है दिन रात काम हो रहा है आप लोग एक बार जाके देख के आओ ना कोशिक सबको लेके जाओ एक बार सर सिंगल चला जाता है सबक एक बार ले जाओ सब तब तो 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 देख के आएगा लेकिन हर बार पहाड़ गिर जाते हैं तो मैं तो भगवान नहीं हूँ पहाड़ को भी बोलो कि गिर ना जाओ बट तो लोग कर रहा है आप लोग जाने से देखेगा कि कैसे एलिवेटेडोर बना बना के टेक्नोलॉजी से कोशिश हो रहा है और नया रास्ता का भी टेंडर थोड़ी दिन में ही नया रास्ता का भी टेंडर जाएगा। हमारा जीते जीते ही बराक वैली और गुहाटी का डिस्टेंस फाइव आवर्स हो जाएगा चिंता मत का दोनों में एयरपोर्ट भी बनने वाला है बहुत काम होने वाला एटिया एनवाटल क्लियरेंस सरकार ने गुजरा বেটাৰ হৈ যাব ইমান হাইৱে বনি আছে কেইটামান দিন ৰখক চব ঠিক হৈ যাব মই ভাবো টেণ্ডাৰ দুই তিনি মাহৰ ভিতৰত ওলাই যাব নেক্সট ইয়াৰ কাম আৰম্ভ হৈ যাব दोलू का टेंडर मेरा लगता है जो टाइमलाइन हम लोग का है दिसंबर में टेंडर फिनिश और चुनाव का पहले ही हमारा कोशिश होगा फाउंडेशन करने का तो नवंबर में नवंबर का मिडिल में अक्टूबर का लास्ट में यही समय में तुरंत बीटीएडी खत्म हो जाएगा सिंसर अनाउंस हो जाएगा आज तो रिजल्ट ही अनाउंस हो गया और